ओ सांप! ये क्या है यार? चलो तुम यहाँ से हट जाओ, नहीं तो सांप तुम्हें खा जाएगा। चलो तुम भी ट्रॉली में बैठ जाओ। वाह, ये देखो बच्चों, सांप! चलो इसको मार देते हैं हम। ये एक गोली, वाह! एक और गोली मारनी पड़ेगी इसको। ये लो बच्चों, मर गया ये। वेरी नाइस। चलो अब इसे हम हटाकर कहीं और रख देते हैं। वाह, बहुत बढ़िया। चलो तुम यहाँ पर बैठ जाओ स्नेक। मर गया ये तो। ओ नो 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 नो, ये क्या हो गया हमारे ट्रक दादा को? इसके तो दोनों टायर ऊपर हो गए हैं। लगता है ये पलटी खा गया है। चलो इसको सीधा करते हैं। हमारी गाड़ी आ गई है। अब इनको हम रस्सी से बांध देते हैं ताकि ये गाड़ी हमारी इसको खींच सके। वाह, ये देखो बच्चों, हमने इसको बांध दिया है। बहुत ही बढ़िया। चलो अब हमारी इस गाड़ी से इसको सीधा करते हैं एक बार और। हो गया हो गया हो गया। अरे नहीं, हो गया हो गया हो गया। वाह, वेरी नाइस। हमने कर दिखाया है। बहुत ही बढ़िया। हो वाह बच्चों, देखो कितना प्यारा ट्रैक्टर है। वेरी नाइस। लेकिन ये ऊपर स्पाइडरमैन किसकी तरफ देख रहा है? ओ नो नो, लगता है ये किसी को गोली मार रहा है। ओ ये क्या है इधर सामने? ओ नो, ये तो बेबी की तरफ गोली मार रहा है। नहीं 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 स्पाइडरमैन, गोली मत मारो बेबी को। चलो स्पाइडरमैन, तुम दूसरी साइड मुंह कर लो अपना। वाह, वेरी नाइस। चलो चलो। वाह, ये देखो बच्चों, कितना प्यारा ट्रैक्टर है हमारा। वेरी नाइस। चलो स्पाइडरमैन, तुम उधर की साइड मुंह कर लो। बहुत ही बढ़िया। वेरी नाइस। ओहो, ये क्या है? अरे इधर तो जानवरों ने सुपरमैन को घेर लिया है। लगता है ये इनको खाएंगे। चलो इनकी हेल्प करते हैं। इनकी हेल्प के लिए हम बुलाएंगे स्पाइडरमैन को। स्पाइडरमैन हमारी हेल्प करो। वाह, वेरी नाइस। स्पाइडरमैन ने इनको गोली मार दी है। बहुत ही बढ़िया। वेरी नाइस। चलो अब तुम यहीं पर बैठ जाओ। बहुत बढ़िया। वेरी नाइस। ये देखो बच्चों, हमने इन सुपरमैन को बचा लिया है। वेरी नाइस। चलो इन जानवरों को किसी के अंदर लोड करवाते हैं और कहीं दूर पटक कर आते हैं। ओहो, डंपर। वेरी नाइस। चलो इनको इन डंपर के अंदर रख देते हैं। बहुत ही बढ़िया। सबसे पहले हम इसको रख देते हैं। वेरी नाइस। उसके बाद हम इसको रख देते हैं और इसके बाद इसको। वेरी नाइस। चलो इनको हम लेकर कहीं दूर पटक कर आते हैं। बहुत ही बढ़िया। ओ स्पाइडरमैन, वाह! चलो तुम यहाँ से चले जाओ। ओ नो नो नो, ये क्या है? ओ वाह, ये देखो बच्चों, ट्रेन। वाह, बुलेट ट्रेन है ये तो। वेरी नाइस। चलो इसको यहाँ से हम ऑन कर देते हैं। वाह, चलो इसको चलाते हैं हम यहाँ से। चलो चलो, चल जा चल जा। ओहो वाह, ये देखो। ओ नो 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 नो, ये रास्ते में कौन आ गया? अरे ये तो डॉग है। चलो डॉग, तुम यहाँ से हट जाओ। हमारी ट्रेन के आगे मत आओ, नहीं तो तुम मर जाओगे। चलो दोबारा हम ट्रेन को चला देते हैं। उससे पहले हम डॉग को यहाँ पर रख देते हैं। वेरी नाइस। चलो अब दोबारा से हम हमारी ट्रेन को ऑन कर देते हैं। वाह, ये देखो बच्चों, कितनी प्यारी ट्रेन है, कितनी फास्ट है। बहुत ही बढ़िया। बुलेट ट्रेन है बच्चों, ये बुलेट ट्रेन। वेरी नाइस। ओहो, ये क्या है? ओ नो नो नो, लगता है इनको इन जानवरों ने घेर लिया है। एक जानवर तो इनके ऊपर भी चढ़ गया है। चलो इनकी हेल्प करते हैं। इनकी हेल्प कैसे करेंगे हम? ओ वाह, ये देखो गन। वेरी नाइस। चलो इस गन से इन सबको मार देते हैं। चलो एक को मार दिया, अब दूसरे को भी मार देते हैं। लेट्स गो, वाइट वाले को। वेरी नाइस। चलो मारते हैं इसको भी। ये लो, ये भी मर गया। वाह, बहुत ही बढ़िया। चलो ट्रेन, तुम रुक जाओ यहाँ पर। बहुत ही बढ़िया। वेरी नाइस। अरे अरे, इस स्पाइडरमैन को क्या हो गया? लगता है ये पागल हो गया। अरे इसने तो हल्क को भी गिरा दिया। बच्चों, अगर आपको भी ये खिलौने चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक। ओ नो, तुम इसके ऊपर क्यों बैठे हो? नीचे बैठो यहाँ पर। और तुम भी बैठो यहाँ पर, चश्मे वाले भाई साहब। ओ ये तो गुड़क गया, कोई बात नहीं। चलो इसको भी इधर रख देते हैं और बस हमारी सीधी करके इसको कहीं लेके चलते हैं। वाह, देखो कितनी अच्छी बस है बच्चों। वाह। ओ नो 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 नो, ये इसको किसने घेर लिया भाई? ओहो, स्कूटर वाले, तुमको तो घेर लिया इन्होंने, बंदी बना लिया। अब तुमको पकड़ के ठोकेंगे। नहीं नहीं नहीं, हम ऐसा नहीं होने देंगे। रुको, हम किसी को हेल्प के लिए बुलाते हैं। लेट्स गो। किसी को बुलाए, किसको बुलाए हेल्प के लिए? यहाँ पर तो बहुत सारे सुपरमैन हैं, इन्होंने इसको बंदी बना लिया है। ओहो, पुलिस! वाह, पुलिस को बुला लिया हमने। वेरी नाइस। ओ पुलिस तो गन भी लेकर आई है। लेट्स गो, जल्दी जल्दी से सबको उड़ा देते हैं एक एक करके। चलो चलो, ये आ गई हमारी गन। सबसे पहले किसको उड़ाए? इसको। बहुत बढ़िया। अरे बदमाशी करते हो तुम, है? बदमाशी गलत बात है। दूसरे भाई साहब को भी उड़ा दिया हमने। ओ तुम क्या कर रहे हो इधर? ये लो, इसको भी उड़ा दिया। और कौन कौन है? ये लो भाई साहब, तुम भी लो प्रसाद। सबको प्रसाद मिल रहा है, तुम्हें भी लेना चाहिए प्रसाद, तो बहुत बढ़िया बात होती है प्रसाद लेना तो। चलो चलो, अब गन को हम यहाँ पर रख देते हैं। थैंक यू पुलिस वाले भाई साहब। लेट्स गो, चले जाओ आप। और स्कूटर वाले भाई साहब, दोबारा अकेला मत घूमना, नहीं तो कोई और बंदी बना लेगा तुम्हें। नाइस। ओ नो, ये कौन है? अरे ये तो स्पाइडरमैन है, लेकिन एक कहाँ जाना चाहता है? वाह, लगता है ये दीवार पे चढ़ने की कोशिश कर रहा है। ओ नो, इससे तो कुछ हो ही नहीं रहा।
वेरी नाइस। और इधर क्या है ये? ओ वाह, ट्रेन, वेरी नाइस। देखो बच्चों, ट्रेन, ओ वाह, देखो कितनी पावरफुल ट्रेन है, बहुत तेज भगती है। ओ वाह हल्क चचा, ओए तुम यहाँ क्या कर रहे हो? चलो तुम यहाँ पर बैठ जाओ। वाह, ओ ये कौन है? ओ एलिफेंट, वाह वेरी नाइस। चलो इसको यहाँ से चालू कर देते हैं। ओ नो, ये तो डांस करने लग गया। वाह वेरी नाइस। चलो हाथी दादा, यहाँ से तुम अपने घर को चले जाओ। वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। ओ नो, यहाँ पे कुछ तो है, चलो इनको निकालते हैं। यहाँ पर कौन है? ये कौन है, देखते हैं। ओ वाह, ये तो ग्रीन डॉग है। ओ ये तो साउंड भी करता है। वाह बहुत ही बढ़िया। चलो तुम यहाँ पर बैठ जाओ। और क्या है? ओ नो, यहाँ पर कुछ तो है। ओ यार, ये तो गाड़ी है कोई। वाह वेरी नाइस। और भी है इसके अंदर कुछ, चलो देखते हैं क्या है इसके अंदर। और ओ ये गन, वाह वेरी नाइस। देखो बच्चों, गन भी है इसके अंदर। वाह, और क्या क्या है इसके अंदर, चलो देखते हैं क्या क्या है। ओ मंकी, वाह बहुत ही बढ़िया। देखो कितना छोटा सा मंकी है। तुम यहाँ बैठ जाओ। वाह, अरे अरे, ये बस के ऊपर गाड़ी क्या कर रही है? चलो इसको नीचे उतारते हैं। चलो चलो तुम नीचे आ जाओ यहाँ पर, तुम यहाँ पर बैठ जाओ। वाह, ये तो ट्रक निकला, वेरी नाइस। और इसको भी सीधा कर देते हैं। ये है पुलिस की वैन। वाह, चलो इसको यहाँ से लेकर चलते। ओ नो, ये क्या? बेबी के गले में सांप। चलो इसकी हेल्प करते हैं। ये देखो बच्चों, इसके गले में सांप है। चलो सुपरमैन, तुम उसकी हेल्प करो, उसकी बहुत जोर से पिटाई लगा दो और हमारे बेबी की हेल्प कर दो। वाह, इसने तो इसकी पिटाई लगा दी, वेरी नाइस। चलो अब इसको यहाँ से निकाल के फेंक दो। ओ नो, बेबी भी गिर गया, कोई बात नहीं, हमने इसको बचा लिया है। चलो अब इस स्नेक को ट्रक के अंदर रखते हैं और इसको कहीं दूर फेंक के आते हैं। उससे पहले बेबी तुम यहाँ पर बैठ जाओ और दोबारा स्नेक के पास मत जाना। स्नेक को हम रखते हैं ट्रक के अंदर और इसको कहीं और लेकर चलते हैं। चलो बच्चों, इसको लेकर चलते हैं कहीं दूर। ओ नो, ये कौन है? अरे इधर गाड़ी के ऊपर एक और गाड़ी बैठी हुई है। चलो इसको नीचे उतारते हैं। चलो तुम यहाँ पर बैठ जाओ जेसीबी। वाह, चलो तुम यहाँ से अपने घर चले जाओ, जाओ। और तुम भी जाओ अपने घर। चलो चलो यहाँ पर आ जाओ। चलो लेट्स गो, लेट्स गो। वाह बहुत ही बढ़िया, तुम भी चले जाओ अब अपने घर, वेरी नाइस। ओ नो, ये स्कूटर वाली लड़की जेसीबी के ऊपर क्या कर रही है? चलो तुम यहाँ से नीचे उतर जाओ, नहीं तो गिर जाओगे। चलो तुम भी अपने घर चले जाओ। वाह, ओहो वाह, ये देखो बच्चों हमारी जेसीबी, वेरी नाइस। चलो इससे रेत भरते हैं। ये देखो बच्चों, इससे हम इस तरह रेत भी भर सकते हैं और पीछे के बकेट से भी ऐसे रेत भर सकते हैं। वाह बहुत ही बढ़िया। ये देखो बच्चों, ओहो, ये हेलीकॉप्टर के ऊपर कौन सी कार है? ओ ये तो मुझे थार लग रही है। चलो इसको चला कर देखते हैं यहाँ पर। वाह, ओ वाह, ये तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, वेरी नाइस। चलो अब हेलीकॉप्टर को चला कर देखते हैं। ओ ये तो इधर उधर जा रहा है, इसके बस की नहीं है। चलो अब कुछ और चला के देखते हैं। ये क्या है? ओह ये तो सुपर कार के ऊपर एरोप्लेन है। वाह, ये देखो कितना अच्छा चलता है और ये सुपर कार हमारी। वाह वेरी नाइस बच्चों, देखो कितने अच्छे अच्छे खिलौने हैं। सब्सक्राइब कर दो बच्चों, सब्सक्राइब। ओ ये क्या है? ये हाथी दादा। वाह देखो बच्चों, कितना प्यारा हाथी दादा है ये, वेरी नाइस। और इसके अंदर तो छोटी छोटी बॉल्स भी है। वाह, चलो इसको ट्रैक्टर में लोड करते हैं और कहीं घुमाने लेकर चलते हैं। चलो हाथी दादा, चलो लेट्स गो। ओ वाह बच्चों, हमने हाथी दादा को घुमा लिया है। ओ ये क्या है? बस, स्कूल बस, वेरी नाइस। चलो इसको चला कर देखते हैं, लेट्स गो। चल चल जा चल जा। वाह, ये देखो कितनी पावरफुल बस। ओ नो, हमारा हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया। अब क्या होगा यार, हमारी कोई हेल्प भी करेगा या नहीं? ओ वाह, कोई तो आया। कौन है ये, कौन है? ओ ये तो थोर भाई साहब है, देखते हैं ये हमारी हेल्प करते हैं या नहीं। ओ वाह, इन्होंने अपना फोन निकाल लिया है, लगता है किसी के पास हमारी हेल्प के लिए कॉल करेंगे। Help me! Help me! ओ वाह, इन्होंने किसी को हमारी हेल्प के लिए कॉल कर दिया है, देखते कौन आता है। ओ वाह, ये देखो बच्चों, आरसी टॉय। ओ वाह, ये तो बहुत ही ज्यादा फास्ट है, ये निकालेगी हमारे एरोप्लेन को, वेरी नाइस। ओ इसके तो टायर भी घूम जाते हैं ऐसे। ओ वाह, ये बच्चों देखो कितनी मैजिक वाली कार है ये। ओ नो नो नो, ये तो बहुत ही खतरनाक है, मुझे लगता है ये एक बार में निकाल देगी इसको। वाह देखो बच्चों, कितनी फास्ट कार है। चलो इसको एरोप्लेन के पास लाते हैं और किसी रस्सी से बांध देते हैं एरोप्लेन को, ताकि ये उसको खींच के निकाल दे बाहर। वाह, हमने एरोप्लेन को रस्सी से कस के बांध दिया है। ओ नो, इससे तो कुछ भी नहीं हो रहा। रुको, दोबारा जोर लगाते हैं। खींचो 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 खींचो। अरे नहीं यार, इससे तो कुछ भी नहीं हो रहा है। चलो जेसीबी को भी साथ में लगा देते हैं, इसकी तो पूरी पावर लग गई लेकिन फिर भी एरोप्लेन को कुछ भी नहीं हुआ।
एरोप्लेन बहुत ज़्यादा पावरफुल है। नो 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 नो, कुछ भी नहीं है इसी से। ओ, इसके तो ऊपर टायर भी फिरते हैं। वाह बच्चों, ये मैजिक कार तो है लेकिन इसके अंदर उतना पावर नहीं है। चलो अब जेसीबी को भी लगाते हैं इनके साथ में। यहाँ पर पीछे लगा देते हैं जेसीबी को और किसी रस्सी से बांध देते हैं इसको भी। ओके, हमने हमारी जेसीबी और स्टंट कार दोनों को एक साथ बांध दिया है। चलो अब दोनों का एक साथ पावर लगाते हैं और एरोप्लेन को बाहर खींच लेते हैं। ओ नो, कुछ भी नहीं हुआ। अरे रे, नहीं नहीं, कुछ भी नहीं हो रहा है इनसे तो। चलो किसी और को भी हेल्प के लिए बुलाते हैं। कौन आएगा हेल्प के लिए? ओ वाह, ट्रैक्टर। ओ वेरी नाइस, ट्रैक्टर तो बहुत पावरफुल होता है, ये एक बार में ही निकाल लेगा। बहुत ही बढ़िया। चलो ट्रैक्टर को और एरोप्लेन को रस्सी से बांधते हैं। वाह, बांध दिया। चलो तीनों का एक साथ जोर लगाते हैं। ओ वाह वाह वाह, निकल गया निकल गया निकल गया। बहुत ही बढ़िया, वेरी नाइस, निकाल दिया। वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। ट्रैक्टर बहुत ज्यादा पावरफुल